तो यहाँ पर बच्चे ट्यूशन पढ़ रहे हैं, इनका टीचर है गायब। ये देखो कैसे घूम रहे हैं आवाराओं की तरह। ये देखो लक्की महाराज यहाँ पर क्या गनमैन बने हैं ना। वो वहाँ पर रही हमारी चक्की। किसकी चक्की है? बड़े अंकल की। हेलो हाय दोस्तों, तो स्वागत है आपका फिर से मेरे न्यू वीडियो न्यू व्लॉग में। कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो हम सब भी अच्छे हैं। और कल शाम को मैंने आपके साथ थोड़ी सी क्लिप शेयर की थी। तो मैं अभी हूँ अपने मायके में। कल शाम को आ गई थी। कल शाम को टाइम नहीं हुआ क्योंकि हम मेले गए थे। मेले से आने के बाद मैं डायरेक्ट अपने मायके आ गई थी, तो टाइम नहीं हुआ मुझे ब्लॉग स्टार्ट करने का। थोड़ी बहुत क्लिप ली थी मैंने कल शाम की। तो अभी आज है डेट 14 नवंबर। तो मैं अभी मायके में हूँ और अभी भी मैं शाम से ही ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ। तो मैं अभी जा रही हूँ अभी मैं जा रही हूँ दवाई लेने, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा कफ और कोल्ड हो गया। गले में बहुत तेज़ दर्द हो रहा है। तो मैं जा रही हूँ, रात भर सो नहीं पाई हूँ मैं खांसते खांसते। ये देखो ये क्यों ऐसे पीछे पीछे लगे? क्या नमूनी लग रही मैं तुम लोगों को है? इनको ट्यूशन पढ़ाने के लिए बैठ, अभी आपने देखा होगा ये ट्यूशन पढ़ रहे हैं, यहाँ नाच रहे हैं। देखो ट्यूशन में इनका मन नहीं लग रहा है। और छुट्टी कर दी। तो ये सब मेरे चाची के बच्चे हैं। ये हम लोग वहाँ पर मटन कश्ती कर रहे थे। तो और मुझे एक चाची की लड़की ने डिमांड दे रखी है। क्या दे रखी है? समोसे लाने की। वो कब से मेरे पीछे पड़ी है, समोसे लाना समोसे लाना। तो शाम का व्यू कुछ इस तरह है। और ये गेहूं लगे हैं, अभी छोटे छोटे हुए हैं। और सूर्य भगवान भी चले गए अपने घर। तो ये रहा मेरे मायके का व्यू। खड़े हैं अपने घर के ऊपर रोड में और कर रहे हैं गाड़ी का वेट। चाची का बेटा आ रहा है, क्योंकि जहाँ हम जा रहे हैं दवाई लेने दूर है, तो मैं इतना दूर पैदल नहीं चल सकती हूँ। तो आ रहा है वो बाइक लेके, फिर जाएंगे हम दवाई लेने। तो अभी हम यहाँ पे खड़े हैं और ये रही हमारे बड़े चाचा की चक्की। और ये बड़े चाचा की बेटी है, कुछ मंगा रही है अपने लिए। और इन्हीं के चक्की के जस्ट बगल में है यहाँ पर चिकन। और एक चल निकल बाय। तो हमने दवाई ले ली है और अभी हम जा रहे हैं अपने स्कूल, जहाँ से मैंने 1 से लेके 5 तक की पढ़ाई की थी। तो आपको भी दिखाऊंगी। अब यहाँ तक आए हैं तो आपको स्कूल भी दिखा देती हूँ मैं। तो ये रहा हमारा स्कूल। मैंने यहीं पढ़ा था 1 से लेके 5 तक प्राइमरी स्कूल। तो ये देखिए इस वाले रूम में तो हमने ज़्यादा नहीं पढ़ा था। जब बना ये हम यहाँ से मतलब 2-3 महीने ही बैठे हम इस रूम में। तो हम यहाँ से फिर हमने पास कर लिया था। और यहाँ पर रहती थी हमारी प्रिंसिपल। यहाँ पढ़ते थे हम, यहाँ करी हमने पढ़ाई। इसकी हालत कैसी हो गई है। ये तो नया बना था इसलिए ठीक है। और उधर हमारा बनता था खाना। यार यहीं बैठ के हम एग्जाम देते थे, खेलते थे। मैडम तो नहीं होगी। नहीं। और वहाँ पर है टॉयलेट, ये भी बाद में बना था। तो ये रहा मेरा स्कूल। अब तो फिर कैसा हो गया है, यहाँ बहुत कुछ चेंज भी हो गया है। और वहाँ पर शायद किसी ने अपना घर बना रखा है, मुझे पता नहीं है उनके बारे में। लेकिन वहाँ पे पहले कुछ और था, जहाँ पे ये घर बना है यहाँ पे कुछ और था पहले। ऑफिस था, हाँ ऑफिस था, वो तोड़ के यहाँ पे घर बना है। तो ये रहा मेरा स्कूल। अब चलते हैं हम घर को। और हमारे टीचर लोग यहीं रहते थे जहाँ से हमने 6 और 8 तक पढ़ा था, 6 से लेके 8 तक।
वो सभी टीचर इन्हीं घरों में रहते थे। ये सरकारी क्वार्टर है। तो हमने स्कूल घूम लिया है और अब हम जा रहे हैं समोसे लेने, फिर वहीं से हम सीधे जाएंगे घर। और ये आपको जो टीन सेट दिख रहा है ये गुफा जैसा, तो यहाँ हमने 6 से लेके 8 तक की पढ़ाई की थी। समोसे हैं क्या? 15 आएंगे। 100 के 15, 150 के कर दो। 5 मिनट रुकेंगे। हाँ कर लीजिए। तो यहाँ पर आए हैं हम समोसे लेने और अभी समोसे रेडी नहीं हुए हैं। एक गोलू वहाँ पर से बगल वाली दुकान से पता नहीं क्या ले रही है। तो मैंने समोसे का ऑर्डर दिया था और समोसे बनने में टाइम था, तो मैंने तब तक बोला कि टिक्की बना दो, टिक्की खाते हैं, क्योंकि कितने साल हो गए मैंने यहाँ की टिक्की नहीं खाई थी। तो यहाँ पर लक्की के लिए हमने सिंपल मंगवा ली है टिक्की, इसमें मिर्च वगैरह कुछ नहीं डाला है। हाँ। तो दोस्तों देखो मौसी का प्यार, ये देखो। थूकना मत। बहुत प्यार करते हैं ये, अभी तो बाद में पता नहीं क्या करेंगे ना। नाचेंगे। इनको इसको नहलाना, कपड़े पहनाना, इसके साथ खेलना, खाना खिलाना, सब यही लोग करते हैं। तो यहाँ पर हमारी टिक्की आ चुकी है, पता नहीं कितने सालों में खा रही हूँ यार आज। साड़ी भी खाई थी, अब यहाँ भी खा ले।